हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक प्रोडक्ट में। और माफ़ी चाहते हैं कि बहुत दिनों से हम कंटिन्यू नहीं रहे। हमारे कुछ टेक्निकल इशू थे, वो अब हम सॉर्ट आउट कर लिए हैं। आज से और अब से आप लोगों को कंटिन्यूअस अपडेट मिलता रहेगा। हम अच्छे-अच्छे वीडियो आप लोगों को सामने लाते रहेंगे। तो फिर से सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और लाइक शेयर कीजिए हमारे वीडियोज़ को और मोटिवेट कीजिए और नए-नए वीडियोज़ लाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये रहा बॉक्स। यहाँ पे बॉक्स के ऊपर आप मॉडल नंबर देख सकते हैं, फनटेक मल्टीमीडिया स्पीकर SW0001। इसमें कुछ और सिंपल सा फीचर्स दिया हुआ है। राइट साइड पे भी वही सेम चीज लिखा हुआ है और इसका प्राइस लिखा हुआ है 300, बट आप इसे फ्लिपकार्ट या अमेजोन से 200 से 250 में ले सकते हैं। मैंने इसे अमेजोन से लिया है। चलो अब हम इसे खोल लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको ये स्पीकर मिलेगा। ये रहा हमारा स्पीकर। काफी छोटा सा और काफी क्यूट सा है, काफी प्रीमियम लुक दे रहा है। वेट काफी कम है। और इसका जो वायर है वो काफी बेसिक सा वायर है। जाहिर सी बात है, इतने कम प्राइस में जो आपको मिल रहा है वही बेसिक सा ही होगा। इसके वायर को देखते हैं कितना दूर जा सकता है। ये रहा इसका स्पीकर, काफी आइडेंटिकल है। इसका डिजाइन काफी बढ़िया लगा मुझे। ऊपर आप देख सकते हो कि फॉन्टेक का लोगो है। इसके नीचे और कुछ भी नहीं है। पीछे की तरफ आप देख सकते हो एक वॉल्यूम अप एंड डाउन का व्हील दिया है। सिर्फ एक ही स्पीकर में दिया हुआ है। का 3.5 mm का जैक, जो एक ऑर्डिनरी जैक है। ये रहा इसका यूएसबी केबल। यूएसबी केबल को आप लैपटॉप, पीसी या पावर बैंक या किसी एडाप्टर के साथ लगा के पावर दे सकते हो। चलो अब हम इसे एक एडाप्टर के साथ लगाकर पावर देकर देखते हैं। अभी हम इसका साउंड देख लेते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. इसका साउंड मुझे काफी अच्छा लगा। इस प्राइस में ये स्पीकर काफी बढ़िया है और आप इसे जरूर ले सकते हो। ये छोटा सा है, लाइट वेट भी है और पोर्टेबल भी है, तो आप ये स्पीकर को खरीद सकते हो। अगर आपको ये स्पीकर खरीदना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।
तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। टिल देन, गुड बाय।